मेरी आप सभी लोगों से गुजारिश है कि इस तरह नदी को क्रॉस ना करें और ना ही फ़ोटो खिंचाने नदी के बीच में जाएं और ना ही नहाने जाएं, क्योंकि बरसातों में पानी का फ्लो कब बढ़ जाए आपको भी मालूम नहीं है। तो ये सीन आपको इसीलिए दिखाया जा रहा है कि यहाँ पे बिल्कुल पानी नहीं था और पानी का स्तर एकदम बढ़ा और ये लोग बह गए। देखिए अब ये सीन। बादल पानी से बोल रहा हूँ मैं। यहाँ पे भी एक एक्सीडेंट हुआ है, 5 लोग बिल्कुल फैमिली के साथ ऊपर नीचे लगा। प्लीज जल्दी आओ। अब वो एक कौन है? हाँ वो बादल पानी से बोल रहा हूँ मैं, बादल पानी से।